Dear students, you have already received the content and difficult word meaning of the poem A Tiger in the Zoo. Now I am going to tell you the main theme or central idea of the poem. Then after we explain the poem. The main theme of the poem A Tiger in the Zoo is freedom of wild animals. Human beings not thinking about freedom of animals. The poem A Tiger in the Zoo is contrasted to a tiger in the zoo and a tiger in the jungle in its natural habitat. Now, notice that the tiger is a proud animal, but it is very shameful that such a proud and untamable animal should be kept in a zoo. In his natural habitat, he gets his food without any kind of help. He hunts for food. And it is necessary to maintain the balance of food chain. But unfortunately, human being confined the tiger in the zoo. But tiger has no interest in his demonstration in the zoo. In this poem, the tiger is personified. That is why pronoun he is used for him. Generally, we use pronoun it for animals, but in this poem, A Tiger in the Zoo, tiger is personified as a person के रूप में उसको लिया गया है. That is why we think over this. Tiger loves freedom like human being. He has also his feelings and emotions, his love, anger, hatred, interest. But in the zoo, he has lost his interest in human being as a visitors. Human being come to zoo to visit the tiger. But tiger has no interest in his visitors. He walks in the zoo quietly. Dear student, after introduction, now we are going to explain the poem. A Tiger in the Zoo. Leslie Norris, poet. This poem contrasts a tiger in the zoo with the tiger in its natural habitat. The poem moves from the zoo to the jungle and back again to the zoo.
read the poem silently once and say which stanza speak about tiger in the zoo and which ones speak about the tiger in the jungle. हम इस poem को जब पढ़ेंगे तो पढ़ते वक्त हम ये भी नोटिस करेंगे जो क्वेश्चन है कि कौन सा स्टेंजा टाइगर के जू में होने से रिलेटेड है और कौन सा स्टेंजा टाइगर के जंगल में होने से रिलेटेड है. ही स्टॉक्स इन हीज विविड स्ट्राइप्स ए फ्यू द फ्यू स्टेप्स ऑफ हीज केज On pads of velvet quiet, in his quiet rage, he. ये pronoun he जो है यहाँ पर tiger के लिए use किया गया है. इस प्रकार tiger को personifies किया गया है. Personification एक figure of speech होता है, एक अलंकार होता है जिसमें लाइफलेस सब्जेक्ट्स या एनिमल बर्ड इंसेक्ट को इस तरह से लिया जाता है जो पर्सन के रूप में लिया जाता है, इसलिए उसको पर्सनिफिकेशन कहते हैं. तो ही स्टॉक्स, नोटिस द वर्ड स्टॉक्स. तो स्टॉक्स सिंपली फॉलोज आर मूव्स आर वॉक्स. तो ही वॉक्स आर ही मूव्स इन हीज विविड स्ट्राइप्स द फ्यू स्टेप्स ऑफ हिज केज. टाइगर मूव्स अराउंड द जू अंडर हिज ब्राइट कलर विविड स्ट्राइप्स. ही टेक्स ओनली फ्यू स्टेप्स इन हिज केज. थिंक हियर पोएट सेज दैट ही टेक्स only few steps in his cage because the cage is a small area, a limited area. It has not much space. Again, on pads of velvet quiet in his quiet rage. Pads of velvet. पैड सिंपली वर्ड पैड्स मीन्स कुशन और फुट स्टेप्स ऑफ टाइगर. तो हियर पैड्स ऑफ वेलवेट क्वाइट पैड फुट स्टेप ऑफ टाइगर इज कंपेयर्ड विथ वेलवेट. इन दिस लाइन द फिगर ऑफ स्पीच इज मेटाफर इज ए फुट स्टेप्स आर जस्ट टेकन एज द पैड्स ऑफ वेलवेट. ही मूव्स क्वाइटली इन द केज. वाई ही मूव्स क्वाइटली इन द केज इन हीज क्वाइट रेज. ही इज एंग्री द टाइगर इज एंग्री इन द केज. एंग्री इन द केज मीन्स हीज फ्रीडम हैज बीन कर्टेल्ड, यानी उसकी स्वतंत्रता या उसकी आज़ादी जो है उससे छीन ली गई है और इस प्रकार वो क्रोधित है, नाराज है. इस पहले स्टेंजा में टाइगर जो है पिंजरे में है और वो धीरे धीरे कुछ कदम उसमें चलता है, क्योंकि अधिक उसमें जगह नहीं होती है इसलिए थोड़ा सा चलता है और वो क्रोधित भी है, क्वाइट रेज, बिल्कुल क्रोधित है. ही शुड बी लर्किंग इन द शैडो, यानी कहाँ उसे होना चाहिए और कहाँ वो है, यही इस पोयम का मेन है. एक तरह से हम कह सकते हैं कि समझने की चीज़ है कि टाइगर को कहाँ होना चाहिए, किस स्थिति में उसको होना चाहिए और वो कहाँ है, किस स्थिति में है. तो पहले में दे दिया कि वो एक जू के केज में है, पिंजरे में है, लेकिन उसको होना कहाँ चाहिए. तो ही शुड बी लर्किंग इन शैडो स्लाइडिंग थ्रू लॉन्ग ग्रास नियर द वाटर होल
वेयर प्लम्प डियर पास, ही शुड बी इन द जंगल, सिंपली ही शुड बी इन जंगल, ही शुड बी वॉकिंग और रनिंग इन द जंगल एंड ऑल्सो मूविंग क्विकली थ्रू द लॉन्ग ग्रास नियर द वाटर बॉडीज वेयर वेल फेड डियर कम्स टू ड्रिंक वाटर. इन प्रैक्टिकल वे वी ऑल सी द टाइगर इन द जंगल हाउ ही रन्स टू किल देयर प्रे. सिंपली ही लॉन्ग पासेज थ्रू द ही पासेज थ्रू द लॉन्ग ग्रासेस एंड वेरी केयरफुली ही अटैक ऑन हिज प्रे वेयर प्लम्प डियर. तो इस पैराग्राफ में ये बता रहा है कि टाइगर को जंगल में होना चाहिए, उसे उस लंबी घासों के बीच तेज दौड़ते हुए होना चाहिए, उसे वाटर बॉडी के पास समुद्र ये जो वाटर सोर्सेज होते हैं जहाँ पर कि हिरण पानी पीने के लिए जाते हैं उस जगह पे होना चाहिए जिससे वो अपने शिकार को पकड़ सके. तो इस तरह से इसमें उसको ठीक इस तरह से कंट्रोल हम कह सकते हैं कंट्रास्ट इसका दिखाई दे रहा है. केज में है होना चाहिए जंगल में. तो जो कंट्रास्ट है इसमें कि वो है कहाँ तो जू में है कि इन केज है, होना कहाँ चाहिए उसको जंगल में होना चाहिए. वहाँ वो केवल फ्यू स्टेप कुछ कदम चल पाता है जबकि उसको बहुत तेज गति से दौड़ना चाहिए. केज में उसको खाने पीने की लिमिटेड चीज़ें जो हैं उसको दी जाती है जबकि वो जंगल में खुद अपना शिकार खुद से करता है. तो यह एक कंट्रास्ट है, एक अजीब सी चीज़ है जो होना चाहिए वो उसके लाइफ में नहीं है और जो नहीं होना चाहिए वही उसके लाइफ में है. ही शुड बी स्नार्लिंग अराउंड हाउसेज एट द जंगल एजेज मैंने किनारा होता है कगार बेयरिंग हीज वाइट फंग्स टीथ हीज क्लाज टेररिजिंग द विलेज. इसमें टाइगर के एक खास जो क्वालिटी होती है स्पेशल क्वालिटी ऑफ ए टाइगर सिंपली टाइगर की आवाज़ सुन करके एक टेरर एक डर जो है अंदर आ जाता है, यानी हम भयभीत हो जाते हैं डर जाते हैं जब उसकी आवाज़ को सुनते हैं. तो इसमें यही बता रहा है कि उसको वहाँ जो होना चाहिए और उसको जो वहाँ करना चाहिए. ही शुड बी स्नार्लिंग अराउंड हाउसेज एट द जंगल एज बेयरिंग हीज वाइट फैंग्स हीज क्लाज टेररिजिंग द विलेज. तो उसे जंगल में होना चाहिए और जंगल के किनारे जंगल एज जो लोग होते हैं वो आवाज़ सुन करके उसकी आवाज़ सुन के वो डरते हैं, नहीं वो इसलिए उसको वहाँ होना चाहिए. एक तरह से सेंस ऑफ फियर टाइगर क्रिएट्स ए सेंस ऑफ फियर इन विलेज पीपल. लेकिन अनफॉर्चुनेटली बता रहा है पोएट कि बट ही हैज़ लॉक्ड इन ए कंक्रीट सेल. यहाँ कंक्रीट सेल एक जू के जो केज होता है उसे मीनिंग है. हीज स्ट्रेंथ बिहाइंड बार्स. अब उसकी जो पूरी स्ट्रेंथ है पूरी ताकत है वो सिर्फ कुछ बार्स के पीछे सिमट कर गई है. स्टालकिंग द लेंथ ऑफ हिज केज केवल वो केज की जो लेंथ है उतनी ही उसमें टहल पाता है. एंड इग्नोरिंग विजिटर्स और जो उसको वहाँ देखने के लिए लोग आते हैं विजिटर्स आते हैं उनको वो इग्नोर करता है. अब हम एक दूसरा जो है कंट्रास्ट देखते हैं. पहले कि वो यहाँ पर एक जंगल में होता है, यहाँ एक कंक्रीट सेल में है. यहाँ वो अपनी पूरी ताकत से अपने वाइट टीथ को दिखाता है क्लाज को दिखाता है लोगों को डराता है, यानी वो अपनी पूरी एक्टिविटी को करता है.
लेकिन यहाँ पर सिर्फ उसकी जो पूरी ताकत होती है बार सलाख के पीछे जो है बंद है, पिजरे में बंद है, केवल कुछ कदमों चल पाता है। इग्नोरिंग विजिटर्स, यहाँ जो जंगल में हर एक चीज़ को देखता है तो वो अलर्ट हो जाता है, अगर उसका प्रे होता है, शिकार होता है, तो उसके लिए उसको देखते ही वो बिल्कुल चौकन्ना होता है, अलर्ट होता है। नहीं, जंगल में उसमें अजीब अलर्टनेस होती है, लेकिन यहाँ पर वो बिल्कुल इग्नोरेंट कंडीशन में है, किसी चीज़ को केयर नहीं करता है। ही हियर्स द लास्ट वॉइस एट नाइट द पेट्रोलिंग कार्स एंड स्टेयर्स विथ हिज ब्रिलियंट आईज एट द ब्रिलियंट स्टार्स। क्योंकि एक यहाँ लास्ट स्टेंजा में हम ये देखते हैं कि वो एक हेल्पलेस क्रीचर की तरह, एक हेल्पलेस एनिमल की तरह है, जो सिर्फ एक छोटे से पिजड़े में कैद है। वो रात में पेट्रोलिंग कार की अंतिम आवाज़ को सुनता है और ऊपर आँख उठा करके सिर जो है स्टेयर्स विथ हिज ब्रिलियंट आई एट द ब्रिलियंट स्टार्स, जिस तरह से अंधेरे में तारे चमकते हुए दिखाई देते हैं, उसी तरह से अंधेरे में उसकी आंखें चमकती हुई दिखाई देती हैं। तो इस तरह से अगर हम देखें तो लास्ट स्टेंजा में हम देखें तो इन जू जू में है, फिर ये सेकेंड लास्ट स्टेंजा है तो ये भी जू में है, और फर्स्ट स्टेंजा जो है इसमें भी टाइगर इन जू है, लेकिन जो सेकेंड और थर्ड स्टेंजा है इसमें जो टाइगर है वो जंगल में है। तो ओवरऑल इस पोयम का एक जो मैसेज है, पहली की ये है कि हमें वाइल्ड लाइफ को समझना चाहिए, उसके इम्पोर्टेंस को समझना चाहिए, उन्हें बचाने का प्रयास करना चाहिए। दूसरी चीज़ एक नेचुरल जो हैबिटेट की बात करता है इसमें पोएट, कि हम उस टाइगर को कहाँ होना चाहिए और वो कहाँ है, ये एक सबसे बड़ा कंट्रास्ट है इस पोएम में। तो सिंपल सी बात है कि उसको जंगल में होना चाहिए, लेकिन ऐसा नहीं है, वो पिंजरे में एक कैद है। इस तरह से उसकी लाइफ जो है एक सिमट गई है, उसकी जो फ्रीडम है वो कर्टेल कर ली गई है, छीन ली गई है, और एक वो मिजरेबल लाइफ कह सकते हैं कि एक दयनीय जीवन जीने को विवश है। ओके, इस पोएम को ध्यान से पढ़ेंगे, पढ़ने के बाद जो डिफ़िकल्ट वर्ड है, पहले भी इसकी जो वर्ड मीनिंग है आपको भेजा जा चुका है, तो जो भी आपको अकॉर्डिंग जो भी मोस्ट डिफ़िकल्ट वर्ड लगेंगे आप उसको नोटबुक में लिख लेंगे। यानी नोटबुक में आपको पोएम का नाम, पोएट का नाम और फिर डिफ़िकल्ट वर्ड लिखने हैं। अगली वीडियो में हम इसका कॉम्प्रिहेंशन क्वेश्चन करेंगे। ओके।